2872 चल रहा है। इन चीज़ों को हमें नहीं छेड़ना चाहिए, कभी भी इनका नहीं छेड़ना। हेलो फ्रेंड, मेरा नाम है मनोज। दोस्तों स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल में, इसका नाम है मनोज मिक्सिंग पॉइंट। तो आज का पीसी बिल्ड बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। आज का जो पीसी बिल्ड है वो 2 पीसी बिल्ड है। एक पीसी जो है वो गाजियाबाद वाले भाई का है और दूसरा जो है बिहार के मधुबनी डिस्ट्रिक्ट का है। तो दोनों पीसी हम बिल्ड कर रहे हैं और दोनों में ही कोर i5 14500 हम यूज कर रहे हैं और दोनों के अंदर ही जो है B760M मदरबोर्ड हम यूज कर रहे हैं, जो कि आप मेरे सामने देख रहे हो। 14500 प्रोसेसर और दोस्तों रैम है DDR5 16GB का है और दोनों में ही SN580 SSD NVMe यूज करेंगे। पावर सप्लाई आप देख ही सकते हो, यहाँ पे 550 वाट का है और ग्लैक्स का रेवोल्यूशन 05 4 RGB वाला फैन वाला कैबिनेट है, जो कि इस पीसी बिल्ड में होने जा रहा है। तो दोस्तों एक पीसी का जिनमें कि आपको मिलने वाला है i5 14500 B760 और 550 वाट पावर सप्लाई, 16GB का कोरसैर का DDR5 रैम और जो है 500GB की NVMe है, ग्लैक्स का रेवोल्यूशन 05 का कैबिनेट। इन सब का जो कॉस्ट पड़ रहा है दोस्तों 59,500 रुपये का ये पीसी है। तो मैंने आपको पीसी के बारे में बता दिया। आप दोस्तों इस पीसी को असेंबल करके और फर्स्ट लुक आपको बताएंगे। जिन भाई का ये पीसी है उन भाई को भी जो है मैं मैनुअल बायो सेटिंग सिखाऊंगा और उन भाई से भी बात करेंगे कि ये पीसी का स्पीड कैसे लगा, उनको चलाने में कैसे नहीं है, वो पूरा डिटेल्स में बात करेंगे इन भाई से। बाकी दूसरा वाला पीसी जो है मैं मधुबनी बिहार में कोरियर करूंगा। दोस्तों मैं सारे कंपोनेंट का अनबॉक्सिंग करके फिर आप लोगों को बताता हूं कि हम असेंबल कैसे करेंगे और आपको स्टेप बाय स्टेप सिखाऊंगा भी। देखो यार, तुम कंपोनेंट में पैसे कमाते हो तो यार कस्टमर को ऐसे चीज़ दो जिनसे उनका भला तो हो कम से कम। ऐसे मत पकड़ा दो यार कि अगला बंदा लेके जाए और प्रॉब्लम में फंसे। इन सब का वारंटी आपको 5 साल है, आपको बिल की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगा।
नहीं, जियो के बिहार यूपी बिहार में जाओगे ना, जो रूरल एरिया है उस एरिया में क्या है कि अगर आपके पास में पैसे है तो जो है आप पैसे खर्च करके कंपनी वाले का, ये देखो ये थर्मल पेस्ट लगा है ना इसमें, यही ज़रूरी है। अब इसका ये भी पंखे होते हैं जो आप 2000 रुपये का पंखे खरीदोगे ना मार्केट से, आफ्टर मार्केट कूलर, उससे ज़्यादा बढ़िया है ये। इसका वेट खुद 350 ग्राम के आसपास है, उठा के देखो देखो। अब इतने अच्छे पंखे ये है और उसमें आप कूलर वाला लगाओगे, क्या फ़ायदा होगा यार। कितने, क्या बजट है आपको, उस हिसाब से मुझे बताओ। 40 के पीछे बजट है इनका। देखो 35-40 तो नहीं, 46-47 हज़ार रुपये में अच्छा मशीन बनेगा। जब 40 आप खर्च कर सकते हो तो 6-7 हज़ार तो और कर सकते हो। मेरे को मैसेज कर देना, तो मैं मार्केट की तरफ जाऊंगा, जिस दिन थोड़ा सा प्राइस कंपोनेंट का सस्ता होगा उस दिन बना ले जाना।
पता ही होगा आपको कि F12 का बटन प्रेस करते रहना है कंटिन्यू। यहाँ पे एरो बटन से लेके जाने हैं इंटर सेटअप पे। इंटर ये जो है आपका नॉर्मली है, जो आप चीज़ें आई हैं, जैसे कि हमने यहाँ पे मदरबोर्ड यूज किया है MB मतलब मदरबोर्ड B76DS3H बायोज इसका अपडेट वाला है जो अभी आपने देखा था। और CPU जो है आपका 14500 16 GB रैम। ठीक है जी। अब ये हमारा जो बिल्कुल सही चल रहा है। प्रोसेसर का फ़ैन का RPM देख रहे हो 2872 चल रहा है। इन चीज़ों को हमें नहीं छेड़ना चाहिए, कभी भी इनका नहीं छेड़ना। अभी जो हम चलेंगे फेवरेट पे F11, ये हमारा जो है बायोज आ गया। अब इसमें चलेंगे ट्विकर। यहाँ पे आपको सारा चीज़ मिल जाएगा बाय डिफ़ॉल्ट, इसको रखने है, नहीं छेड़ना है। सेटिंग पे जाना है, सेकंड ऑप्शन पे जाना है, इंटर के बटन प्रेस करना है। ये जो चीज़ें है इंटर करना है 28 यानी कि 128 करना है। इसको जो है 512 करना है। ये अगर ये फॉल्स रहेगा तो इसको ट्रू कर देना। ये आपका जो है डिसेबल रहे तो इसको अनेबल कर देना। सेव करेंगे और जो चीज़ें आप चेंजेस करोगे वो आपको लास्ट मॉडिफाई पे आपको बताएगा और बस आपने इंटर कर देना है। आपका मैनुअल वाइज सेटिंग हो गया है। इतना ही काम। हर मदरबोर्ड का अलग-अलग सेटिंग है। हाँ, हर का अलग-अलग होता है। अगर इसको हम बायोज को फ्लैश कर दें तो इसमें भी चेंजेस हो जाएगा, लेकिन हमने तो पहले ही कर दिया इसको। अगर आप सारा चीज़ सही से किए रहोगे तो जैसे आप देख रहे हो तुरंत ही आपका विंडोज डिस्प्ले दे दिया। अगर सारे काम सही से नहीं हुआ रहेगा ओपन ही नहीं होगा तो जो है ये आपका नहीं होगा। और जो भी ड्राइवर वगैरह है ये गीगाबाइट का कंट्रोल से जो है स्किप करते हैं। ये एंटीवायरस हमें नहीं चाहिए, ये हमने कर दिया। ये हमें नहीं चाहिए, ये हमें नहीं चाहिए। इस सिस्टम में एंटीवायरस की नीड होगी नहीं सर। ये देखो इंस्टॉलेशन होने लग गया ना, फटाफट हो जाएगा, तुरंत हो जाएगा। तो ये ज़रूरी है, ये आप कर दोगे आपका काम ख़त्म। FPS बोर्ड तो काफी हैं। आज के DSLR पे जो यूज़ करता है वो 50 फ्रेम पे ही या फिर 30 फ्रेम पे, तो उसमें काम करने में अच्छा लगता है। जितना कम फ्रेम रहेगा उतना ही आपको धीरे मतलब ऐसे लगेगा कि कुछ अटक चल रहा है। जितना ज़्यादा फ्रेम रहेगा उसको उतना ज़्यादा स्लो कर सकते हो। 50 फ्रेम का वीडियो है तो उसको आप 25 फ्रेम पे कर सकते हो, लेकिन 25 फ्रेम मतलब मान लीजिए 50% उसको स्पीड को डाउन कर सकते हो। अगर 25 फ्रेम का है तो उसमें ज़्यादा आप 10% कर सकते हो, यानी कि मान लीजिए 90% पे। उससे ज़्यादा करोगे तो वीडियो ऐसे अटक। आपने 2 ड्राइव बना दी क्या? नहीं 2 ड्राइव नहीं, C ड्राइव का कभी ड्राइव नहीं बनाना। यहाँ पे एक फोल्डर बना लेना, मैं ही बना दे रहा हूँ। यहाँ से आप लिख देता माई डाटा लिख देना, लगभग 1500 रुपए ले लेंगे। माई डेटा और ज्यादा वो 1500 रुपए में से 1000 में दे दीजिए, 500 कर दीजिए तो वही। और ना भी देंगे तो भी कोई ठीक है। अपने आवाज़दारी में इतना कुछ कभी कुछ प्रॉब्लम आए तो ये अल्ट्रा वीवर है, तुरंत ही मुझे करके इस पर ID पासवर्ड आ जाएगा, दे देना। ये आगरा पार करते ही शायद ग्वालियर के आसपास ही जाएंगे। एक बात बताओ, ये नॉर्मल गाड़ी का सामान जैसा पुरानी गाड़ी का सामान लेना होगा, मैं i10 है भैया, इसमें क्या दिया है? इसमें जो है ब्लोअर मैंने बना दिया है कि आप अपना फुटेज जो रखना है उसमें रखना। अच्छा, वो बता रहे हैं ऑल्टो की लगी हुई है। और बताइए। तो अगर पुरानी कहीं से लेना चाहे तो कहाँ मिलेगी? विंडो आपके पास लेटेस्ट है ना, मेरे पास पता नहीं कौन सी है भैया जी ये लेटेस्ट ही है। जो मैं विंडोज दूंगा, जो चीज़ दूंगा मैं आपको वो लेटेस्ट ही होगा। मेरे पास आपको पुराना नहीं मिलेगा। पता चला कि